Very good evening, all of you. Welcome to an academy, India's largest online education platform. So today we are going to discuss the MCQs on the chapters we have read today. Okay, यानी कि हमने अभी तक जो murals और miniatures में जो भी points पढ़े हैं, उसके ऊपर हम लोग जो अपना MCQ discuss करने जा रहे हैं. Okay? So let's begin the session. I guess आप सब लोग तैयार हैं, सब लोग prepared हैं. कोई भी issue नहीं होगा आप लोगों को. Okay? So let's begin up with the MCQs. Okay? So question number one, and I guess guys, please before beginning, I would just like to inform that हमारा और आपके बीच का जो chat conversation होता है, I guess उसमें 5 to 10 seconds का gap होता है, most probably I guess 10 seconds, okay? So please try to hurry up a bit, or I will take the lag of 10 seconds after every question, so that कि आप लोगों में से जो भी first 5, 10, 15 people हो, उनका मैं correct answer अपने next question के timings के according जो है measure कर सकूँ, okay? So please understand that point that we are 10 seconds on lag, okay, always. So जब भी हम ऐसा question answer discuss करेंगे तो आपको समझना है कि आपको answer जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी देना है. और don't worry, मैं आप लोगों में से पहले 10-15 जो लोगों का answer सही note कर लूंगा, on the grounds की lag होने के बाद भी मैं 10 seconds का एक gap लेकर रखूंगा. Okay guys, so let's begin up today's session on the MCQs. So question number one. So very simple one, I guess इस पर कोई भी issue नहीं होगा. Options देखो, किसी में options मैंने डाले हैं, किसी में options नहीं डाले हैं. On the grounds की कुछ ऐसे questions हैं जिनमें options की ज़रूरत आपको नहीं है. Okay, so question number one, the word mural is derived from, okay, which word? Mural word जो है कहाँ से derive किया गया है? Okay, and your time starts now. Everyone will get not more than 10 seconds to answer. Okay, so the word mural, go ahead. Yes guys, you have to answer me about murals. From where did we got mural? The word mural. कहाँ से निकल कर आया? The word mural is derived from the word. Which is that word? English word नहीं है, हम सब जानते हैं. Okay, एक Latin phrase है, Latin word है. कौन सा word है? Go ahead, quickly. ओके, टाइम्स अप. लैग वाला टाइम भी ओवर हो गया है. किसी का जवाब नहीं आया अभी तक मेरे पास. लेट्स वेट 5 seconds मोर. कम ऑन गाइस, इजीएस्ट क्वेश्चन प्लीज. लैटिन वर्ड म्यूरस. ओके, ओके, लैटिन वर्ड म्यूरस. ओके, ठीक है. ओके, सो कई लोगों ने सही जवाब भी दिया है, कई लोग गलत जवाब भी दे रहे हैं, और कई लोग सिर्फ ओरिजिन बता रहे हैं. सो यस, द करेक्ट आंसर इज मुरस. ओके, सो म्यूरल द वर्ड, इट इज डिराइव फ्रॉम अ लैटिन वर्ड मुरस. मुरस का मीनिंग क्या होता है? नाउ सेकंड क्वेश्चन, जो कि लिखा नहीं है बट मैं यहां पे क्वेश्चन टाइप करने वाला हूं, यहां पे लिखने वाला हूं. व्हाट डू यू मीन बाय मुरस? ओके, मुरस का मीनिंग क्या होता है? कम ऑन, टाइम स्टार्ट्स नाउ. What do you mean by murus? Define the word murus in English. इसका मतलब क्या होगा? इससे murals बना है वो तो ठीक है, but murus से क्या बनेगा? मतलब murus का meaning क्या होगा? Latin में अगर मैं बोलूं कि ये murus है, तो उसका मतलब क्या है? Wall. Very good. Okay. Yes, murus, that means wall. Okay. So next question. Mural paintings are applied on drywall with the major use of. The mural paintings, they are applied on a drywall with the major use of. Okay, next question guys. The mural paintings are applied on drywall with the major use of. No need of options. कुछ पॉइंट्स हैं जिनमें ऑप्शंस की जरूरत नहीं है, बहुत जनरल हैं. अगर ये भी और इसमें भी ऑप्शंस ढूंढोगे तो फिर गलत हो जाएगा मामला. एग ऑयल योक. ओके, गुड, वेरी गुड गाइस, वेरी गुड ऑल ऑफ यू, वेरी गुड. इट्स एग योक एंड ऑयल, एनिमल फैट एटसेट्रा. ओके, सो मेजर चीजें हैं, दैट इज एग योक, ऑयल एंड एनिमल फैट. दीज आर द 3 मेन पॉइंट्स. द नेक्स्ट क्वेश्चन, द रेफरेंस ऑफ दीज केव्स, दैट इज द डैश केव्स, can be found in the travel accounts of the Chinese Buddhist travelers.
दैट इज फाहियन एंड ह्यून सैंग, वो कौन सी पेंटिंग्स हैं जिनके बारे में फाहियन और ह्यून सैंग ने अपने ट्रैवल अकाउंट्स में बताया है, ओके अपनी ट्रैवल हिस्ट्री, अपनी ट्रैवल जर्नी में बताया है, कौन है वो लोग? गो अहेड गाइस, फाहियन और ह्यून सैंग ने अभी अपने किसी, अभी नहीं मतलब उस टाइम पीरियड पे जब वो लोग ट्रैवल कर रहे थे इंडिया में, तो उन्होंने बताया है किसी पेंटिंग के बारे में, कौन सी पेंटिंग है वो? अजंता, ओके दैट्स करेक्ट, वेरी गुड गाइस, दैट्स द करेक्ट आंसर इज अजंता, ओके नाइस एवरीवन, गुड. Next question. The outlines of the paintings were done in red color. One of the striking feature is the absence of blue color in the paintings. Okay. So above statement describe feature of which painting? Okay. The outline of the paintings were done in red color. Outlining जो होती थी वो red color की होती थी. और एक major feature क्या था? Major striking feature क्या था? कि blue color नहीं होता था उसमें. Okay. Absence of blue color in the paintings. Which paintings were these? कौन सी पेंटिंग होंगी ये? अजंता, ओके गुड. यस अजंता, अजंता का खून, करेक्ट. ओके सो यस द करेक्ट आंसर स्टैंड्स अजंता. देन नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन, वेरी गुड गाइज, वेरी गुड ऑल ऑफ यू. Next question. Badami paintings of Karnataka are patronized by which king? The Badami paintings are patronized by which king? Who is commenting Far paintings? Absolutely not. Okay, Yugal, main Hindi mein translate kar dunga. चालुक्या, ओके चालुक्या किंग हु? गो अहेड गाइस, जल्दी जल्दी लिखो थोड़ा सा आंसर अपने. बदामी पेंटिंग्स ऑफ कर्नाटक आर पेट्रोनाइज्ड बाय विच रूलर? जो बदामी पेंटिंग्स हैं उसको जो है सबसे मतलब ज्यादा एडमायर करने वाला, उसको अपनी ऊंचाइयों तक ले जाने वाला राजा कौन था? मंगलेश्वर, मंगलेश्वरा, ओके गुड. Okay, that's correct. King Manglesha. Okay. So, next question. Depictions in the Dash Caves show Vaishnava affiliation. Therefore, the cave is popularly known as Vishnu Caves. Which cave is this? Depiction in the Dash Caves show Vaishnava affiliation. Therefore, the cave is popularly known as Vishnu Caves. Okay, so which caves are these? विष्णु केव स्किन को कहा था हमने, बदामी. ओके दैट्स करेक्ट गाइस, करेक्ट आंसर इज बदामी, गुड. Okay, good guys, good everyone, that's Badami. So next question, Badami caves represents only Shiv, Parvati and no other characters. Badami caves have no relations with Puran. These caves are considered as abode of great saints. Badami caves mein sirf aur sirf Shiv aur Parvati ko dikhaya jata hai aur kisi ko nahi. Badami caves ka Puran se koi rishta nahi hai, koi rishta nata nahi hai. Aur in caves ko abode of great saints bhi kehte hain, yani ki mahan santo ki rehne ki jagah. So, इनमें से ऊपर जो तीन स्टेटमेंट्स दिए हैं उनमें से सही स्टेटमेंट्स कौन कौन से हैं? सो उसको आप लिख सकते हो यहां पे, दैट इज ए बी और सी. ओके सो दिस इज द ए, ऊपर वाला ए बी और सी, कौन सा सही है स्टेटमेंट आपके अकॉर्डिंग, क्या लगता है आपको? दिस वन ए बी या सी, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज ट्रू और फॉल्स? ओके कौन कौन सा इसमें सही और कौन कौन सा गलत है?
ओके, ओनली सी, ओनली सी, ए सी, ओके. नो वन. ओके, ठीक है, तो आइए देखते हैं. सो बदामी केव्स रिप्रेजेंट्स ओनली शिव एंड पार्वती एंड नो अदर कैरेक्टर्स. द फर्स्ट स्टेटमेंट इज फॉल्स. ओके, सो द फर्स्ट स्टेटमेंट इज फॉल्स. शिव, पार्वती और उसके अलावा भी और कैरेक्टर्स दिखाए जाते थे. फिर उसके बाद से बदामी केव्स हैव नो रिलेशंस विथ पुराण. ओके, सो दैट्स ऑल्सो फॉल्स. बदामी केव्स रिप्रेजेंट मैनी ऑफ द इंसिडेंसेस इन द पुराण. फिर उसके बाद से दीज केव्स आर कंसीडर्ड एज अबोड ऑफ ग्रेट सेंट्स. सो नो, दिस इज रॉन्ग, दिस इज ऑल्सो फॉल्स. ओके, दिस इज ऑल्सो फॉल्स. सो विच ऑफ द स्टेटमेंट इज करेक्ट? सो नन. अनफॉर्चुनेटली ये इस बस एक ही दो लोगों ने इसका आंसर सही दिया है, गेस. ओके, यस ब्रजपाल, आपने सही दिया था. ऑल रॉन्ग, यस दैट्स करेक्ट. ओके, बहुत कम लोगों ने इसका सही जवाब दिया. ठीक है, कोई बात नहीं. सो समझ लीजिए कहानी को. बदामी केव्स रिप्रेजेंट्स शिव, पार्वती एंड अदर कैरेक्टर्स एज वेल. एंड दीज केव्स हैव रिलेशंस विद द पुराण. ओके, एंड दीज केव्स आर नॉट नोन एज अबोड ऑफ ग्रेट सेंट्स. सो विच केव्स आर नोन एज अबोड ऑफ ग्रेट सेंट्स? किस केव को कहा जाता है? कौन से केव्स को कहा जाता है महान संतों के रहने की जगह? कौन से केव्स हैं वो? ठीक है, माई करेक्ट. ओके, चलो, मेरे को पता है, मैं नोट यहां पे नोट कर रहे हैं हम लोग किसका किसका सही, किसका किसका नहीं. डोंट वरी, आप बस मेरे को बताइए अगला क्वेश्चन. दैट इज अबोर्ड ऑफ ग्रेट सेंट्स. ओके, अबोर्ड ऑफ ग्रेट सेंट्स, ये किसको कहा जाता है? ये कौन सी जगह है, अबोड ऑफ ग्रेट सेंट्स? सतन वत्सल. ओके, वेरी गुड गाइस. ओके ओके, फाइन, गुड एवरीवन. सो नेक्स्ट क्वेश्चन. अ रिवर कोयल इज द नेम ऑफ. अ रिवर कोयल किसको कहा जाता है? A river coil is also the name given to Badami, Sitanvasal. Okay. हाँ वरुण, मैं सबसे ऊपर वाला आंसर ही देख रहा हूं. शुरुआत के 10 से 15 आंसर से देखता हूं बस मैं. ओके, सितनवसल. ओके ओके गाइस, करेक्ट, दैट्स सितन वसल. ओके, वेरी गुड ऑल ऑफ यू. नेक्स्ट क्वेश्चन. विच ऑफ द फॉलोइंग केव साइट्स रिप्रेजेंट्स म्यूरल्स फ्रॉम जाटक टेल्स? इनमें से कौन कौन से केव्स हैं जो जाटक कहानियां बताते हैं? विच ऑफ द फॉलोइंग केव साइट्स रिप्रेजेंट्स म्यूरल्स फ्रॉम जाटक टेल्स? सितन वसल, अरमामलाई, अजंता. इनमें से कौन से केव्स हैं जो जाटक टेल्स को रिप्रेजेंट करते हैं, जाटक कहानियां? अजंता. ओके, अजंता, अजंता. सत्यन वसल, वन एंड टू, अजंता. ओके, वन टू ए बी, अजंता. ठीक है, दैट्स इट. ओके, टाइम्स अप. ए और बी नहीं, ए एंड बी बोलना होगा आपको, दोनों में से कोई एक बोलना होगा. ओके, एवरीवन इज रॉन्ग, ओनली वन पर्सन. किसने ऑल लिखा यहां पे? एवरीवन इज रॉन्ग. ओके, जस्ट खुशी, योर आंसर इज करेक्ट. ओके, रेस्ट एवरी रॉन्ग, एवरी पर्सन इज रॉन्ग ऑन दिस पॉइंट. ओके, एवरी. ओके,
दैट इज सितनवसल, अरमामलाई, अजंता. देखो ये तीनों बुद्धिस्ट केव्स हैं, बुद्धिस्ट सेंटर्स हैं, तो यहां सब में मिलेंगे जाटक टेल्स. ओके एवरीवन इज रॉन्ग हियर. चलो सो इट्स जस्ट सॉरी इट्स ऑल ऑफ दीज, सितनवसल, अरमामलाई, अजंता, ऑल ऑफ देम. ओके नेक्स्ट. सो विच ऑफ द फॉलोइंग पेंटिंग्स शो वैलर एंड हीरोइज्म. वैलोर और हीरोइज्म यानी कि वीर गाथा और ये मतलब जो बोलते हैं ना कि मतलब जंग वगैरह की कहानी, ये सब कौन सी पेंटिंग्स में दिखाई गई हैं? विच ऑफ द फॉलोइंग पेंटिंग्स शो वैलोर एंड हीरोइज्म, वीर गाथा की कहानियां किन पेंटिंग्स में दिखाई जा रही थी? गो अहेड गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन. विच ऑफ द फॉलोइंग पेंटिंग्स शो वैलोर एंड हीरोइज्म. ओके बहादुरी, वीर गाथा और ये मतलब हीरोपंती किस में दिखाया गया है, कौन सी पेंटिंग्स में? सो इट्स फाड़, किशनगढ़, मेवार, विच पेंटिंग्स? फाड़. ओके राजस्थान और राजपूत, जो भी लोग कमेंट कर रहे हैं वो तो ठीक है फॉर श्योर, राजस्थान और राजपूत की बात, लेकिन वहां कौन सी पेंटिंग्स? मेवाड़, फाड़, मेवाड़. ओके राजस्थान, वेरी गुड, ऑल मेवाड़ एंड फाड़. ओके चलिए कोई बात नहीं, सभी लोगों के आंसर्स आ गए हैं, 50-50 रहा है, कई लोगों ने सही दिया है, कई लोगों ने गलत भी दिया है. सो इट्स ओनली, ओके टाइम्स अप, इट्स ओनली फाड़ पेंटिंग्स. ओके ओनली फाड़ पेंटिंग्स, नॉट ऑल. हीरोइज्म, वैलोर की कहानी हमने देखा था वो फाड़ पेंटिंग्स में हो रही है और किन्हीं में नहीं. ओके सो गुड ऑल ऑफ दोज गाइज हु गॉट करेक्ट, और जिन लोगों ने सिर्फ राजपूत या ये सब बोला है. ओके सर आपने बताया था सितनवसल जैन रिप्रेजेंट करता है, भाई उसके अंदर एक केव्स और हैं जहां पे बुद्धिज्म को भी रिप्रेजेंट कर रहे हैं. ओके केव्स के अंदर बहुत सारे टेम्पल्स होते हैं. सो फाड़, किशनगढ़ एंड मेवाड़. ओके इसमें सही आंसर क्या है? फाड़ पेंटिंग्स, वेरी गुड. नेक्स्ट, नालंदा, ओदंतपुरी, विक्रमशिला एंड सोमरूप वर द ग्रेट सेंटर्स ऑफ विच स्कूल, विच मिनिएचर्स? नालंदा, ओदंतपुरी, विक्रमशिला एंड सोमरूप वर ग्रेट फीचर्स, सॉरी वर ग्रेट सेंटर्स ऑफ विच स्कूल ऑफ मिनिएचर? नालंदा, ओदंतपुरी, विक्रमशिला एंड सोमरूप वर ग्रेट सेंटर्स ऑफ डैश कमन गाइस, टाइम्स अप, कमेंट जल्दी जल्दी. ओके ऑल दोज हु आर कमेंटिंग बुद्धिज्म, ओके ऑल दोज हु आर कमेंटिंग बुद्धिज्म, आप कहीं और चले गए, ठीक है बुद्धिज्म दैट्स करेक्ट, बट पॉइंट इज हम बात कर रहे हैं स्कूल की. ओके विच स्कूल? सो यस दैट्स पाला. ओके दैट्स पाला. ओके पाला स्कूल, दैट इज नालंदा, ओदंतपुरी, विक्रमशिला एंड सोमरू, दे वर द ग्रेट सेंटर्स. पाला के अंदर बुद्धिज्म दिखा रहे हैं वो नहीं पूछा गया है. ओके नेक्स्ट, द अर्लीएस्ट मिनिएचर पेंटिंग ऑफ इंडिया आर, द फर्स्ट एवर evidences of Indian miniature paintings we got from, go ahead, the first ever miniature painting, the earliest miniature paintings of India. The earliest miniature painting of India are which paintings? Ajanta, Monica Sen Bharadwaj, dear, we are talking about miniatures, okay? Guys, please take this word seriously. Miniature, miniature paintings ki baat ho rahi hai. Akbar. Absolutely not.
बदामी। यार हम लोग मिनिएचर की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या है? अर्लिएस्ट मिनिएचर पेंटिंग्स ऑफ इंडिया। दे आर, सबसे पहला मिनिएचर पेंटिंग हमें कहाँ देखने को मिला? ओके, मुगल। बस करो, हो गया, टाइम्स अप। सो दैट्स पाला, वंस अगेन पाला पेंटिंग्स। याद है पाल पोस के बड़ा किया था ऐसे करके कुछ हमने देखा था। ओके, सो पाला पेंटिंग्स। नेक्स्ट, बारामासा पेंटिंग्स वर डन इन, बारामासा पेंटिंग्स दे वर डन इन विच ऑफ द फॉलोइंग स्कूल्स? मुगल, डेक्कन, राजस्थान, पाला। बारामासा पेंटिंग्स जो हैं वो कहाँ करी जा रही थी? एलोरा अजंता मिनिएचर्स नहीं हैं, प्लीज अंडरस्टैंड दैट गाइस, इट्स नॉट मिनिएचर्स, दे आर म्यूरल्स। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, बारामासा पेंटिंग कहाँ होती थी? मुगल्स, डेक्कन, राजस्थान, पाला। 12 महीने, 12 मासा पेंटिंग्स। मुगल्स, मुगल, डेक्कन, मुगल, पाल, मुगल। ओके, टाइम्स अप, टाइम्स अप गाइस, ठीक है, दैट्स इट, डन। ओके, वेरी गुड, मेजोरिटी 99% इज विथ मुगल्स, तो ठीक है, मेजोरिटी विंस, वेरी गुड, दैट्स मुगल्स। ओके, 12 मासा पेंटिंग्स दे आर डन इन दी मुगल मिनिएचर्स, वेरी गुड। सो नेक्स्ट, मुगल मिनिएचर्स आर इन दी पर्शियन सफावी स्टाइल विथ डोमिनेटिंग कलर्स बीइंग गोल्ड, सिल्वर एंड ग्रे। मुगल मिनिएचर पेंटिंग्स जो हैं वो पर्शियन स्टाइल में हैं, यानी कि सफावी स्टाइल में हैं, और उनका जो सबसे ज्यादा कलर का यूजेज है, जिसमें सबसे ज्यादा जो कलर सबसे ज्यादा इस्तेमाल हो रहा है उसमें, वो है गोल्ड, सिल्वर और ग्रे। द अबव स्टेटमेंट इज ट्रू और फॉल्स? मुगल मिनिएचर्स दे आर इन पर्शियन सफावी स्टाइल विथ डोमिनेटिंग कलर्स बीइंग गोल्ड, सिल्वर एंड ग्रे। ट्रू और फॉल्स? फॉल्स। ओके, सो आपको दोनों कमेंट करना है, इफ ट्रू तो ठीक है, लेकिन अगर जो लोग कह रहे हैं फॉल्स तो वो मुझे बताएंगे फॉल्स क्यों है। जो लोग कह रहे हैं ट्रू, ठीक है, कोई बात नहीं, आपका आंसर वहीं कंप्लीट हो जाता है, लेकिन जो लोग कह रहे हैं फॉल्स तो मुझे बताना पड़ेगा फॉल्स क्यों बोल रहे हो आप लोग। फॉल्स, ट्रू, ट्रू, ट्रू। ओके, एवरीथिंग इज, सर फॉल्स बिकॉज गोल्ड एंड सिल्वर। ओके, ट्रू। सो टेल मी, दोज हु गाइज आर कमेंटिंग फॉल्स, प्लीज टेल मी व्हाई फॉल्स, फॉल्स क्यों है ये? अगर आप कह रहे हो फॉल्स है तो क्यों? इफ ट्रू तो वो तो आपने बोल ही दिया, ठीक है, ट्रू इस रीजन से, लेकिन इफ फॉल्स देन व्हाई, व्हाई फॉल्स? डोमिनेटिंग कलर्स बीइंग रेड, ब्लू, ग्रीन। ओके, गुड, गुड, गुड गाइस, वेरी गुड। ओके, वेरी गुड गाइस, सो द डोमिनेटिंग कलर्स दे यूज टू बी द रेड, ब्लू एंड ग्रीन। ओके, नॉट दी गोल्ड, सिल्वर एंड ग्रे, दे यूज टू बी रेड, ब्लू एंड ग्रीन। ओके, गोल्ड एंड सिल्वर किसी एक बादशाह के टाइम पीरियड पे स्पेसिफिकली यूज हो रहा था। ओके, सो अंडर विच रूल गोल्ड एंड सिल्वर पेंटिंग्स वर मेड? ओके, अंडर विच रूलर द पेंटिंग्स वर मेड इन डोमिनेटिंग कलर्स ऑफ गोल्ड एंड सिल्वर? कौन से बादशाह के समय में, कौन से बादशाह के वक्त में जो मिनिएचर पेंटिंग्स बनती थी वो गोल्ड और सिल्वर कलर्स में ज्यादा बनती थी? नेक्स्ट क्वेश्चन, मैंने ओरली बोला है, कौन से बादशाह के टाइम पीरियड पे गोल्ड और सिल्वर कलर्स का इस्तेमाल ज्यादा होता था? शाहजहां, वेरी गुड गाइस, वेरी गुड। अकबर नहीं होगा, इट्स शाहजहां, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सो विच ऑफ द फॉलोइंग इज और आर करेक्ट फीचर ऑफ मुगल मिनिएचर्स? इनमें से कौन सा मुगल मिनिएचर्स के बारे में सही है? ओके,
सो नो नेचुरलिज्म, प्राकृति नहीं दिखाते थे, सेक्युलर थे, सो रिप्रेजेंट्स ओनली कोर्ट सीन्स एंड नॉट द लाइफ ऑफ रूलर. ये सिर्फ जो है अपना जो कोर्ट है बादशाह का जो दरबार है वो दिखाते थे, बादशाह की जिंदगी नहीं. और नो इन्फ्लुएंस ऑफ यूरोपियन आर्ट. ओके, यू गॉट फोर ऑप्शंस, ए बी सी एंड डी, या 1 2 3 4 जो भी आप बोल दो. ओके, सो यू गॉट फोर ऑप्शंस, ए बी सी एंड डी. इनमें से कौन सा मुगल फीचर है? नो नेचुरलिज्म, यानी कि बिल्कुल प्रकृति रिप्रेजेंट नहीं करते थे, सेक्युलर थे, या रिप्रेजेंट्स ओनली कोर्ट सीन्स एंड नॉट द लाइफ ऑफ रूलर, दरबार दिखाते थे बादशाह की जिंदगी नहीं, और यूरोपियन आर्ट से कोई इन्फ्लुएंस नहीं था. ए बी सी डी में से सही ऑप्शन कौन सा है? कौन कौन सा? बी, सेक्युलर. ओके, ओके, दैट्स इट गाइज. ओके, गॉट इट क्लियर. सी किसने कमेंट किया है? वेशपाल, दैट्स नॉट करेक्ट. बी बी, ओके, चलिए ठीक है, फिर करेक्ट आंसर देखते हैं हम लोग. सो वॉट इज द करेक्ट आंसर? देवर सेक्युलर. ओके, सो देवर सेक्युलर, एब्सोल्यूटली. ठीक है, बाकी के तीनों स्टेटमेंट्स जो हैं वो गलत हैं. ओके, बाकी के तीनों स्टेटमेंट्स गलत हैं. गलत क्यों हैं? तो नेचुरलिज्म होता था. ओके, दे शो टोटली नेचर एंड ऑल. फिर उसके बाद से ये कोर्ट सीन्स भी दिखाते थे और बादशाह की जिंदगी भी दिखाते थे. ओके, दे रिप्रेजेंट्स कोर्ट सीन्स, यानी कि दरबार, एंड दी लाइफ ऑफ रूलर, दोनों. ठीक है, सो दे रिप्रेजेंट बोथ, रिप्रेजेंट कोर्ट सीन्स एंड लाइफ ऑफ रूलर. ओके, दोनों दिखाते थे और इनका इन्फ्लुएंस था, इनका जो है पूरा इन्फ्लुएंस था यूरोपियन आर्ट से. ओके, ओके गाइस, वेरी गुड. लल्ली, दैट्स रॉन्ग. सी जिन्नो में बोला अर्जुन, दैट्स रॉन्ग. बी एंड डी युगल, वो भी गलत है. सी बी गलत है. सी बी, ओके, सो व्हाट इज द करेक्ट पॉइंट? सेक्युलर थे पूरी तरीके से, सबसे पहली चीज. ओके, और बादशाह की जिंदगी और दरबार दोनों दिखाते थे, यूरोपियन इन्फ्लुएंस भी था और नेचुरलिज्म भी होता था. ओके, वेरी गुड गाइस, सही जा रहे हैं आप लोग. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच रूलर इन इंडियन हिस्ट्री हैड हिज ओन आर्ट स्टूडियो? किस बादशाह के पास अपना खुद का आर्ट स्टूडियो हुआ करता था? Which ruler in Indian history had his own art studio? कौन बादशाह था जिसके पास अपना खुद का आर्ट स्टूडियो होता था? Go ahead guys, comment, जल्दी बताओ, आपका 10 seconds खत्म होने वाले हैं. Which ruler in Indian history had his own art studio? किसके पास था? शाहजहां, अकबर, औरंगजेब, या नो वन, या नन ऑफ द अबव? शाहजहां, अकबर, शाहजहां, जहांगीर. ओके, ब्रजपाल, फैजल, जहांगीर, अकबर, अकबर, शाहजहां. ओके, नो रूलर. ठीक है, ओके, टाइम्स अप, टाइम्स अप. थोड़ा सा ट्रिक क्वेश्चन था ये, फंस गए आप लोग. ओके, आपने ऑप्शन बताया अकबर. अकबर के टाइम पीरियड में ना आपने स्टूडियो नहीं, आपने कारखाना पढ़ा है, जहां पर पेंट, कारखाना मतलब जहां पेंटिंग्स बनाई जाती थी सिर्फ और सिर्फ, वहां पेंटिंग्स लगाई नहीं जाती थी. स्टूडियो मतलब जहां पे पेंटिंग्स लगाई जाती थी ले जाकर, एक आर्ट गैलरी टाइप. ओके, तो वो शाहजहां भी नहीं है, अकबर भी नहीं है, औरंगजेब भी नहीं है. इट विल बी, दो चार लोगों ने सही बताया है, इट इज जहांगीर. ओके, आप अकबर जो है कारखाना समझ गए आप लोग. ठीक है, कंफ्यूजन, यस. अब यही सब होगा एग्जामिनेशन हॉल में, ध्यान रखना.
द वर्ड कारखाना एंड स्टूडियो दो अलग अलग चीजें हैं. ओके द माइन्यूट डिटेल्स. नेक्स्ट, विच वन ऑफ द फॉलोइंग स्कूल्स रिफ्रेन्ड मुगल इन्फ्लुएंस. इनमें से कौन से स्कूल्स हैं वो जिन्होंने मुगल इन्फ्लुएंस नहीं रखा था, जिनमें बिल्कुल भी मुगल्स का कोई भी लेना देना, कोई भी वास्ता नहीं था. कौन सा एक पर्टिकुलर स्कूल था वो? जयपुर एंड अंबेर, किशनगढ़, मेवाड़ या गोलकोंडा. ए बी सी डी, ए बी बी सी सी डी, ऑल ऑफ द अबव, नन ऑफ द अबव, क्या होगा? इनमें से कौन सा वो मिनिएचर स्कूल था जिसका मुगल से कोई वास्ता नहीं था, मुगल मिनिएचर से कोई वास्ता नहीं था? कमेंट गाइस, जल्दी, क्विकली, टाइम इज गेटिंग आउट. डी मेवार, मेवार. ओके सी. गोलकोंडा, ठीक है. ओके ओके गाइस, टाइम्स अप. फाइन, रुक जाओ. अब किशनगढ़ कौन कमेंट कर रहा है? ओके दैट्स करेक्ट गाइस, एवरीवन, 95% एंड अवर पीपल दे हैव कमेंटेड राइट आंसर. दैट्स मेवाड़. ओके दिस इज द करेक्ट आंसर इज मेवार. ओके इनका कोई भी लेना देना नहीं था. जयपुर और अंबेर में भी था, किशनगढ़ में भी था और गोलकोंडा में भी था. मेवाड़ में हमने देखा था कि पूरी तरीके से इन्होंने मुगल इन्फ्लुएंस को हटा दिया था. ओके वेरी गुड गोइंग गाइज, एवरीवन, गुड गोइंग. चलो नेक्स्ट. कलर्स डिराइव फ्रॉम मिनरल्स, प्लांट सोर्सेस, कॉन्च शेल्स, प्रीशियस स्टोन्स, गोल्ड एंड सिल्वर एटसेट्रा आर यूज्ड इन विच पेंटिंग्स. कलर्स डिराइव फ्रॉम मिनरल्स, मिनरल्स से निकली हुई, पेड़ पौधों से निकली हुई, कॉन्च शेल्स जो आप समुद्र से निकला हुआ शंख टाइप का जो देखते हो वो, ठीक है. फिर प्रीशियस स्टोन्स, कुछ कीमती पत्थर, गोल्ड, सोना, चांदी. ओके इन सब से किस, इन सब के इस्तेमाल से कौन सी पेंटिंग बनती थी? सो कलर्स डिराइव फ्रॉम मिनरल्स, प्लांट सोर्सेस, कॉन्च शेल्स, प्रीशियस स्टोन्स, गोल्ड एंड सिल्वर एटसेट्रा आर यूज्ड इन विच ऑफ पेंटिंग्स, विच पेंटिंग्स, जल्दी से बताओ. राजस्थान. ओके कमेंट गाइस क्विकली. मिनिएचर्स, फैजान, मिनिएचर्स तो ठीक है लेकिन कौन से मिनिएचर्स? डेक्कन, डेक्कन, राजस्थान. ओके अहमदनगर, ठीक है. यहां पे कंसेंसस नहीं हो रहा आप लोग का, चलो कोई बात नहीं. ओके गाइस, सो सी द करेक्ट आंसर, इट्स राजपूत पेंटिंग्स. ओके राजपूत पेंटिंग्स, दैट इज मिनरल्स, प्लांट सोर्सेस, कॉन्च शेल्स, प्रीशियस स्टोन्स, गोल्ड एंड सिल्वर एटसेट्रा, दे आर यूज्ड इन द राजपूत पेंटिंग्स. ओके राजपूताना. ओके ओके नेक्स्ट. बनी ठनी पेंटिंग्स आर एक्रेडिटेड टू विच रूलर. बनी ठनी पेंटिंग्स की शुरुआत, मतलब यह सबसे ज्यादा इसको ऊंचाइयों पर ले जाने वाला रूलर कौन था? बनी ठनी पेंटिंग्स, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, पिछला हो गया, अगले पर आज जो आप लोग अब सभी. बनी ठनी पेंटिंग्स का क्रेडिट किसको दिया जा सकता है? कौन सा रूलर, कौन सा बादशाह, कौन सा राजा था जिसको आप बोलोगे बनी ठनी पेंटिंग्स इन्होंने लेकर आए थे? ओके या इनकी वजह से सबसे ज्यादा जो है ये ट्रेंड में आई, कौन है वो, विच रूलर, बनी ठनी पेंटिंग्स. गो अहेड गाइस, टाइम्स अप. ओके आई विल चेंज द पेन कलर. सावंत,
सावन सिंह, ओके गाइस गुड, टाइम्स अप, गुड एवरीवन, यस दैट्स करेक्ट, सावन सिंह, ओके दैट इज सावन सिंह, राजा सावन सिंह, वेरी गुड एवरीवन, ठीक है, गुड गाइस, गुड गोइंग, नेक्स्ट एंड द लास्ट वन इन द लिस्ट, लेडी स्मोकिंग हुक्का इज अ प्रोमिनेंट पेंटिंग ऑफ विच स्कूल, लेडी स्मोकिंग हुक्का इज अ प्रोमिनेंट पेंटिंग ऑफ विच स्कूल, हुक्का पीती हुई लेडी किस स्कूल में दिखाई गई है, किस में आपने देखा था, बड़ी रियलिस्टिक पेंटिंग थी वो, सर अगर इंफॉर्मेशन हो तो रिप्लाई मी, क्या इंफॉर्मेशन मांग रहे हैं सर आप, ओके गोलकोंडा, द फर्स्ट आंसर केम फ्रॉम वनीता, ओके गोलकोंडा, बाकी लोग जल्दी से आंसर दो, अरमा मलाई कौन कमेंट कर रहा है, गोलकोंडा पेंटिंग को नहीं बोला होगा, गुड, अहमदनगर गोलकोंडा, ठीक है, ओके गाइस दैट्स इट, ठीक है, राइट आंसर दैट्स गोलकोंडा, ओके ओके, सो दैट वॉज द लास्ट क्वेश्चन इन द लिस्ट फॉर टुडे, वेरी गुड गोइंग गाइज, एवरी वन वेरी गुड, ओके सो अच्छा है आप लोगों ने रिविजन किया है, वेरी गुड, ओके गुड गाइज गुड गोइंग, सी चलो गुड गोइंग के नाम पे अब एक बात और बता दूं, द क्वेश्चन वर इजिएस्ट, ओके एक दो क्वेश्चंस को ट्रिक को छोड़कर बाकी सारे क्वेश्चंस वर्ड बाय वर्ड आपने जो नोट्स बनाए हैं उसमें से डाले हैं मैंने, सो द क्वेश्चंस वर इजीएस्ट एंड 95% ऑफ यू गाइस दे वर यू वर गुड ओके विद रिगार्ड टू द आंसर्स, और कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने जबरदस्ती कुछ भी आंसर्स दे दिए हैं, ओके सो वो नहीं चलेगा, कोई बात नहीं, दैट्स फाइन, मेजोरिटी विंस हियर, तो सभी लोगों का अच्छा था, वेरी गुड, सो वर्ड बाय वर्ड नोट से आया है, सो इसीलिए नो इश्यूज, लेकिन अगली बार जब होगा हम जब वापस से एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे तो थोड़ा सा लेवल इसका हम बढ़ा देंगे, ओके गाइस, ओके तो अभी के लिए ये अच्छा था, गुड गोइंग एवरीवन, क्लैप फॉर ऑल ऑफ यू, यस इट वाज अमेजिंग, थैंक्स, थैंक यू, ओके गाइस, सो वेरी गुड एवरीवन, अगली बार लेवल हम थोड़ा सा और इंक्रीज करेंगे, कुछ और चीजों को मिक्सअप करेंगे, और यूपीएससी का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है अपने पेंटिंग्स वगैरह जो भी चैप्टर्स हम करेंगे उससे रिलेटेड भी लेकर आएंगे, आज फर्स्ट टाइम था इसलिए मुझे आप लोगों का मोरल नहीं डाउन करते देखना चाहता था मैं, सो नो इश्यूज, बट एवरीवन यू गाइस शुड गेट एन इग्नाइट, यू गाइस शुड गेट सम स्पार्क, आप सभी लोगों ने मैक्सिमम 95% एंड अबव लोगों ने सही आंसर्स दिए हैं, अच्छे आंसर्स दिए, और हाँ कुछ लोगों ने तो सिर्फ मतलब कमेंट कर दिया है, ओके कहीं पे उसका आंसर से वास्ता भी नहीं था, ओके सो नो इश्यूज, आज कोई बात नहीं, फर्स्ट टाइम था, हम हर वीक कोशिश करेंगे ऐसा कुछ अपना एक सेशन रखने के लिए जिससे आपका रिवीजन भी होता जाए, आपको थोड़ा सा मजा भी आए, आपकी प्रैक्टिस भी होती जाए, ओके गाइस, सो एनी डाउट्स यू गाइस आर फ्री टू आस्क, ठीक है, थैंक यू कामनी, थैंक यू एवरीवन, ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, कल हम लोग वापस से जो अपना पेंटिंग्स के स्कूल्स जो रह गए फटाक से उनको कंप्लीट करके चलेंगे हम लोग अपने टेंपल आर्किटेक्चर की तरफ, ओके सो विल मीट अप टुमारो सेम टाइम, ओके 7 PM एंड विद द रेस्ट ऑफ द इंडियन पेंटिंग्स, थैंक यू, गुड नाइट, जय हिंद, खुदा हाफिज़.